मॉर्निंग माय फ्रेंड्स, नमस्ते, नमस्कार एंड वेलकम। और दुर्गा पूजा चालू हो गया है। आज है षष्ठी और आज आपका भाई जाने वाला है राइड पर, तो चलते हैं। यो अभी बितन हमारे पास है और हम दोनों जा रहे हैं राइड पर। और राइड के लिए हमने चूज़ किया है बेलूर मठ को। पूजा का ओकेशन है, वहाँ पर शायद कोई पूजा के लिए डेकोरेशन मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं राइड। तो अभी बजा है 7 और हम लोग निकल गए हैं बेलूर मठ के उद्देश्य में। और मेरे साथ है मेरा दोस्त बितान, वो पीछे बैठा है पिलियन सीट पर। और मेरा पास है मेरा अपना हीरो ग्लैमर 2017। अभी हम लोग हैं मोगरा पर। एज यू कैन सी आगे है वो ब्रिज जो अभी भी बन रहा है। लेट्स गो। What the hell, man? Look at this. कैसे ये निकल रहे अपने बाइक। हमने चौंदन नगर क्रॉस कर लिया है और यहाँ पर दिल्ली रोड पर और यहाँ पर ख़त्म होता है वो 2 वे वाला रोड। यहाँ से शुरू होता है 1 वे वाला रोड। यहाँ से डानकुनी तक 1 वे ही चलेगा। तो एंजॉय द राइड। यहाँ पर अभी भी रोड का काम चालू है। बन जाएगा तो बहुत ही बढ़िया रोड हो जाएगा। तब तक के लिए कष्ट करना पड़ता है। टुडे स्पेन एंड टुमारोज डे। यो भैया हमको चैलेंज कर रहा है क्या? ये भैया हमको चैलेंज कर रहा है क्या? Look at this view. 4 धड़े काश फूले फूले सादा। क्विक अपडेट, अभी बजा है 8 बजने के लिए 10 मिनट बाकी और हम ऑलमोस्ट डानकुनी के पास पहुंच चुके हैं। रोड बहुत ही ख़राब है यहाँ पर, लेकिन कोई बात नहीं, हम जरूर जाएंगे। रॉन्ग रोड ले लिया क्या? यहाँ पर आ गए। ठीक है, रोड देख, इस तरफ से जाना था शायद। समझा चलेगा। डानकुनी पहुंच गए। तो ताली। तो हम डानकुनी पहुंच गए हैं। आगे आएगा NH2। यहाँ पर रोड बहुत ही ऑफ रोड है। ओह गॉड, बहुत ही खराब है रोड का हाल। बैंड बज रही है।
भैया जाने दो, भैया भैया जाने दो। तो अभी हम लोग हैं डानकुनी पर, यहाँ पर। तो अभी भी 10 किलोमीटर दूर है बेलूर मठ यहाँ से। थोड़ी देर के लिए चाय वाय पी लेते हैं, फिर चलते हैं घूम। तो हमारा चाय पीना हो गया है, तो अभी हम निकलेंगे। सो लेट्स गो। अभी हम हैं बाली ब्रिज पर एंड लुक एट दिस व्यू, अमेजिंग, वाओ, लुक एट दैट, वाओ, द गैंजेस रिवर, व्हाट ए व्यू मैन। और आगे है दक्षिणेश्वर मंदिर। है दक्षिणेश्वर मंदिर, पता नहीं दिख रहा है कि नहीं। शेड में यहाँ पर क्या हो गया भाई। देखिए तो धीरे नहीं भीतर नहीं ना। उधर कड़े तो अभी हम लोग आ गए हैं दक्षिणेश्वर पे। और
इसके बाद हम जाने वाले हैं बेलूर मठ। ठीक है, ओके, सो लेट्स गो। तो ये है दक्षिणेश्वर मंदिर पिछले हिस्से में, और इसके अंदर तो मोबाइल फ़ोन कुछ भी ले जाना मना है, तो उसके अंदर कोई भी वीडियो नहीं बना सकता। लेकिन उस घाट के उस साइड में जाकर फिर से वीडियो बनाऊंगा। तो ये है रानी रासमणी का स्टैचू और मंदिर वैसे, और ये मंदिर को बनाया गया था 1855 में। रानी रासमणी जी ने ये मंदिर को स्थापन किया था, और ये मंदिर है वर्ल्ड के 9th लार्जेस्ट हिंदू मंदिर। और इस मंदिर के अंदर है 12 शिवा टेम्पल्स, 1 टेम्पल ऑफ राधा कृष्णा एंड 1 मेन टेम्पल ऑफ गॉडेस काली और माँ भवतारिणी। देखा क्या? वहाँ पर है खूबसूरत बाली ब्रिज, और ये है घाट। और खूबसूरत प्लेस है, राइट? तो अब चलते हैं बेलूर। लेट्स स्टॉप दिस वीडियो। बेलूर बेलूर जब এটা দিয়ে বেলুর মঠ এটা দিয়ে कर दिया है हमने। ओके क्या? देयर इज़ बेलूर मठ मेन गेट। तो अभी हम पहुंच चुके हैं बेलूर मठ। लेट्स गो। तो यहाँ पर है बेलूर मठ, हम इसके अंदर जाने वाले हैं। तो ये है बेलूर मठ का मेन मंदिर, और अंदर फ़ोटो निकालना एकदम स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। तो लेट्स गो। Belur Math is the headquarters of Ramakrishna Math and Mission, founded by Swami Vivekananda, the chief disciple of Ramakrishna Paramahamsa. It is located on the west bank of Hooghly River and is the one of the significant institution in Kolkata. The temple is the heart of the Ramakrishna movement. The temple is notable for its architecture that fuses Hindu, Christian and Islamic motifs as a symbol of unity of all religions. तो यहाँ पर सीसीटीवी में एकदम अलाउड नहीं है। तो यहाँ पर सेल्फी लेना अलाउड नहीं है, लेकिन आप प्रतिमा का मूर्ति का पिक्चर ले सकते हो, वीडियो भी कर सकते हो। तो ये स्वामी जी का
स्वामी विवेकानंद जी का स्वामी विवेकानंद का मंदिर स्वामी विवेकानंद का मंदिर and there is too many मंदिर्स वहाँ पर एक मंदिर, यहाँ पर एक मंदिर, बहुत ही खूबसूरत है। और ये है घाट। तो अभी हम लोग यहाँ पर घूम रहे हैं कीप क्वाइट। तो यहाँ पर बहुत सारे मंदिर है। तो ये है समाधि पीठ और यहाँ पर श्री रामकृष्ण देव के शेष कृत्य यहाँ पर हुआ था। तो यहाँ पर जो मतलब जो उनका शिष्य वहाँ पर थे उनका वो नामांकित किया गया है। And look at this view of the holy Ganges. तो यहाँ पर तो कोई भी मंदिर के अंदर फोटोग्राफी एकदम स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है, तो इसके अंदर हम कुछ नहीं कर सकते। तो करते वीडियो स्टॉप, खाते कुछ, फिर घर चलते हैं। तो अभी हम लोग ने थोड़ा ब्रेक लिया है और हम आ गए हैं एक्सीलेंसी ढाबा नियर मतलब दुर्गापुर NH2 के ऊपर एक ढाबा कहाँ पर है? NH2 के ऊपर एक ढाबा है। और अभी हमने एक चिकन थाली ऑर्डर किया है, खा लेते हैं। तो हो गया है हमारा खाना ख़त्म और अब हम निकलने वाले हैं बाहर। तो अब हम निकल गए हैं। तो अब करते हैं इस वीडियो को ख़त्म, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय। होप यू गाइज लाइक दिस वीडियो, प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब और बाय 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 बाय। भैया रुक जा भैया, जाने दो मुझे जाना है।